जो स्टूडेंट क्लास 8 इंग्लिश रीडर का पहला लेसन है लाफिंग सांग। यह कविता विलियम ब्लेक के द्वारा लिखी गई है। पहली लाइन है व्हेन द ग्रीन वुड्स लाफ विद द वॉयस ऑफ जॉय। व्हेन मतलब जब, ग्रीन मतलब हरा, वुड्स मतलब जंगल, लाफ मतलब हंसना, वॉयस मतलब आवाज़, जॉय मतलब खुशी। जब हरे जंगल खुशी की आवाज़ में चहक कर हंसते हैं, जब हरे जंगल खुशी की आवाज़ में चहक कर हंसते हैं। एंड द ड्रिम्पलिंग स्ट्रीम रन लाफिंग बॉय। एंड मतलब और, एंड और स्ट्रीम मतलब झरना यानी छोटी नदी, रन मतलब दौड़ना, लाफिंग मतलब हंसना, और नदी ऊंची नीची होकर हंसती हुई दौड़ती है। When the year does laugh with our merry beat, मेरी मतलब खुशी होती है। जब हवा भी हमें खुश देख करके हंसती हुई दौड़ती है। And the green hill laughs with the noise of it, hill मतलब पहाड़ी, और हरी पहाड़ी भी उसके शोर के साथ हंसती है। When the meadows laugh with the lively green, जब मीडो मतलब घास का मैदान, जब घास के मैदान हरी ताजगी लिए हुए हंसती हैं। And the grasshopper laughs in the merry scene. Scene मतलब दृश्य होता है। Grasshopper मतलब टिड्डा होता है, और टिड्डा भी इस खुशी के दृश्य में हंसता है। When Mary and Susan and Insley with their sweet राउंड माउस सिंग हा हा ही, जब मेरी सुसन और इंसली अपने प्यारे मुंह से गीत गाते हैं हा हा ही। व्हेन द पॉइंटेड बर्ड्स लाफ इन द शेड, शेड मतलब छाया होता है, जब रंग बिरंगे पक्षी छाए में हंसते हैं। वेयर आवर टेबल विथ चेरीज एंड नट्स इज स्प्रेड, टेबल का मतलब होता है मेज, स्प्रेड का मतलब फैला हुआ, जहाँ मेजों पर चेरी और बादाम फैले हुए हैं। कम लिव एंड बी मेरी, आ जाओ मस्ती में रहो, एंड ज्वाइन विथ मी मेरे संग हो जाओ, टू सिंग द स्वीट कोरस ऑफ हा हा ही, उस प्यारे गीत हा हा ही गाने के लिए।